सारे फॉलोअर्स, बट और अगर चाहिए वैसे वाला तो बिग बॉस जाओ। अगर तुम्हें पर्सनल लाइफ चाहिए, स्ट्रेस से थोड़ा दूर रहना है तो रहने देना। फॉलोअर्स के लिए जाना, मेरे को जाना एक्सपीरियंस करनी है, कैसा होता है भाई वो एक्सपीरियंस जब होगा ना, उससे ऑटोमेटिक सारी चीजें बाहर तुम वो लेके आओगे जो मैं बता रहा हूँ। अब तुम सोच लो तुम्हें जाना है नहीं जाना। चलो देखते हैं वो तो समय बताएगा। तो गाइस अब जा रहे हैं नीचे गाड़ी के पास। ब्लैक कैसी लग रही है? बेस्ट है यार ये ना, सही लग रही है? तुम्हें खोलनी नहीं आएगी। ग्रे ब्लैक, मैं भी ब्लैक कराऊंगा। ब्लैक कराओगे? मैं भी ब्लैक कराऊंगा। देखो लास्ट टाइम आपकी ब्लैक थी तो मैं बोल रहा था कि मैं ब्लैक कराऊंगा, अब मेरी ब्लैक है तो आप कह रहे हो कि मैं भी ब्लैक कराऊंगा। भाई ब्लैक में यार